Hello everyone and welcome to another webinar presented by Framework 2.0. A new webinar, a new team member and a new location as you all can see in my background. This is my brand new home and see the lighting, the colors that have been used. It's simply outstanding, right? And I really love to stay here and I am planning to shift my office workstation so I never leave this place. Okay, bahut ho gaya ye ghar wagera dikhana. Now let's go back to the topic of the day, which is webinar. And this webinar is all about lighting and making look any 3D object real in any given environment. So frankly speaking, this BG which you are seeing is not a real BG. Ye mera ghar nahi hai. It's a CGI. And the only intention of changing the BG was to show the importance of lighting, which gives appeal to any 3D object. Whether you go for any ad, any commercial, any architectural visualization, any movie production, lighting is a must. And the same will be explained by our speaker of the day, Vijay Patil. Before calling him on the stage, let's follow some basic rules. Please ask relevant questions related to today's webinar. And if you haven't subscribed to our channel, then what are you waiting for? Please subscribe and press the bell button and be connected forever. So let's call Vijay and start the webinar. Vijay. Hi, Vijay. Hello, sir. How are you? बढ़िया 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 सर, आप कैसे हो सर? मैं भी बढ़िया यार, बताओ कैसा चल रहा है आपके यहाँ पे? अभी यहाँ पे चल रहा है, अभी आज जस्ट कंडक्टिंग ऑफलाइन लेक्चर्स हो रहे हैं यहाँ पे। अच्छा, ऑफलाइन लेक्चर्स हो रहा है, बिकॉज़ लॉकडाउन तो खत्म हुआ नहीं यहाँ पे, अभी लॉकडाउन चल रहा है। बट जो एजुकेशन प्रोवाइड किए जा रहे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, राइट? उसमें नहीं है यार, अप टू द मार्क। ओके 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 ओके, नो कॉम्प्रोमाइज व्हाटसोएवर। ओके, ग्रेट ग्रेट ग्रेट। सो सिंस यू आर टेकिंग दिस वेबिनार, तो हमारे व्यूअर्स जो भी है या जो भी ऑडियंस जो आज कनेक्ट हुई है, उनको अपने बारे में कुछ आप बता सकते हो? ओके, बहुत जन मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, बहुत जन मुझे पहले भी सुन चुके हैं। सो आई जस्ट इंट्रोड्यूस माय सेल्फ। इसमें अमित सर ने बहुत प्यारा इंट्रोडक्शन दे दिया पहले ही, सो आई विल नॉट वेस्ट मच ऑफ टाइम। मेरा नाम विजय पाटिल है, एक्चुअली आई एम अ टेक्निकल हेड फ्रॉम फ्रेमबॉक्स थाने। सो मुझे इंडस्ट्री में 10 साल के ऊपर हो गए। जर्नलिस्ट, सो अभी करेंटली पूछोगे तो आई एम हैंडलिंग बोथ एनिमेशन एंड VFX टुगेदर। ओके, सो मैं इतना ही कहूंगा कि जस्ट कीप लर्निंग। ऐसा मत समझो कि आप कोई मकाम पे आके बोलोगे मुझे सब आता, नोबडी कैन से दैट। मेरा भी यही है। एंड वन मोर थिंग आई वांट टू हाईलाइट, अमित सर आप भी ये इंडस्ट्री बहुत सालों से हो, कि दिस इज द एक्चुअल राइट टाइम टू डू दिस थिंग। मैं ये लोगों को बोल रहा हूँ जो स्टूडेंट्स अभी प्लान आउट कर रहे फॉर टेकिंग एनिमेशन एज अ करियर, जो ऑलरेडी कर चुके हैं, कि तुम लोग को प्लेटफॉर्म बहुत भारी मात्रा में मिला। When we started 10 years back, हम लोग का जितना सॉफ्टवेयर्स नहीं था, we don't even know what Substance Painter was। मारी तो दूर की बात है। हम लोग क्या करते थे, फोटोशॉप में करो। हम लोग को एक इफेक्ट करने के लिए बहुत दूर दूर जाना पड़ता था। So why I'm saying this, because Framebox is bringing together all the technical platforms at one place, that is webinar। Yes, so we are taking lot of efforts। Students को मैं इतना ही कहूंगा कि आप इसका benefit लो। And coming back to this webinar, this will be a Arnold का webinar। हम लोग lighting cover करने वाले हैं, basic materials cover करने वाले हैं। The students who are already working, वो भी क्या से सीख सकते हैं, but this is mostly for the beginners। कि हम लोग कोई thing कैसा achieve कर सकते हैं। Mostly क्या होता है कि बच्चे presets में ज़्यादा खेलते हैं, but आपको presets बनाना आना चाहिए, that is the main goal here। So the core concepts I will explain you better in this webinar। Great। So I think it's the time to start the webinar. The stage is yours. Please rock. Okay, okay sir. Okay. Let's start. So I will just start with the basic PPT first. Mm-hmm. So as you can see, यहाँ पे मेरा introduction हो गया है. So what all things we'll cover today? हम लोग क्या-क्या cover करने वाले हैं, पहले हम लोग देख लेते हैं. कि सबसे पहले हम लोग cover करने वाले हैं Arnold का shaders. Mm-hmm. Then we'll move to textures, Arnold का textures के बारे जाने वाले हैं ज़्यादा करके। Arnold shaders में पूरा नहीं cover करने वाला हूँ, but जो mostly use होता है industry में, वो हम लोग cover करने वाले हैं। Then we have HDRI lighting, मैं जितने भी scenes में भी आज दिखाने वाला हूँ, सब में मैं HDRI lighting ही use करने वाला हूँ। Then we will move towards the procedural texture। Okay। So ये तो हो गया एक general कि what we are planning to do, but अपना एक key focus रहेगा, and that key focus is very important, वो रहेगा ये वाला shader। Okay. Some might know, some might not know, कि AI standard surface is the main shader,
अब आप लोग सोचोगे मैं इसको मेन क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा चीजें है कि आई हैव जस्ट डिस्प्लेड अ पिक्चर हियर। देखो आप लोग एक जो शेडर में से इतना सारा चीज आप लोग कर सकते हो। ओके, जब मैंने थोड़ी देर पहले प्रीसेट्स की बात किया था तो ये इतना पावरफुल शेडर है कि आप लोग एक प्रीसेट्स में से इतना सारा मटेरियल क्रिएट कर सकते हो। ओके ओके, तो मेरा आज का जो कॉन्सेप्ट वो है कि मैं आपको ये सब पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि आपको इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। So we'll go in that detail, okay? And then lastly, I'll just show you something कि बहुत जन mental ray use कर चुके हैं, बहुत जन वीरे में काम कर रहे हैं। I will just highlight few technical terms. What are the difference between the technical terms? See, concepts are same. मैं नहीं बोलूँगा concept same नहीं है, बस नाम change हुआ यार ना। Correct. So हाँ, यहाँ पे जैसे कि हम लोग को वीरे में reflection, refraction मिलता है, वो यहाँ पे है ही नहीं। यहाँ पे इसका नाम अलग। We have something called like specular here. Specular में से हम लोग reflection create कर सकते हैं. Then we have a metalness parameter in which we can create all kind of metals. मैं इसमें जाऊंगा. And we have a transmission here. नाम fancy है, but उसका मतलब होता है refraction. Dealing with glass, water, honey, smoke bubble. Then we have subsurface and then we have something called as thin wall. So हम लोग जाएंगे आगे तो हम लोग देख लेंगे. And lastly, like I said, I'm using HDRI in all my scenes. So let's start. Okay. We're going to Maya. So I am into Maya right now. As you can see, my scene is empty. I just want to highlight here that I have changed my workspace here. I have kept my Arnold render view on the left hand side. In the middle, my perspective is. Then I have the attribute editor. Why I'm keeping this setup? For example, if I open the first file here, let me just open a file. ये मेरा पहला file है। अगर मुझे materials को बाद में edit करना है, तो मैं ये panel में से यहाँ पे hyper shade में जा सकता हूँ। करें। Okay, मैं कुछ चीजें बता देता हूँ पहले कि hyper shade में मैंने यहाँ पे बहुत सारी चीजों को पहले ही बंद करके रखा है, जैसे create panel जो हम लोग को मिलता है, मैंने यहाँ पे सिर्फ मेरा जो node graph है, उसको on रखा है। दो है स्पेक्युलर, दो है ट्रांसमिशन, बिकॉज हम लोग थोड़ा क्विकली जाएंगे क्योंकि अमित सर मुझे डिले नहीं करना है रेंडर में। सो विदाउट ड्यू लेट स्टार्ट द प्रोसेस। So, मेरे पास यहाँ पे एक बेसिक मॉडल है, जैसे कि मैंने बताया था हम लोग स्टार्ट करेंगे स्टैंडर्ड सरफेस से। सो लेट अस गो टू आउटलाइनर फर्स्ट एंड सिलेक्ट एवरी ज्योमेट्री, जितना ज्योमेट्री मेरे पास में उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। ओके, नाउ आप लोग मटेरियल को अप्लाई कर सकते हो बहुत सारे तरीकों से। इजिएस्ट थिंग इज यू कैन राइट क्लिक एंड से असाइन न्यू मटेरियल एंड देन लाइक आई सेड हम लोग आर्नोल्ड में जाएंगे एंड द वेरी फर्स्ट जो हम लोग मटेरियल देखेंगे वो स्टैंडर्ड सरफेस। Okay. यहाँ पे स्टैंडर्ड सरफेस डाल देते हैं। So as I can see, I have a standard surface here, and ये यहाँ पे मुझे इसका एट्रीब्यूट दिखा रहा है। अब जैसे कि आर्मर की खासियत क्या है कि अभी अगर मैं यहाँ पे रेंडर शूट करूंगा तो कुछ भी नहीं आएगा, बिकॉज यहाँ पे लाइट्स ही नहीं है। आर्नोल्ड इज द ओनली रेंडर विच इज अ रे ट्रेस रेंडर, जो रे ट्रेसिंग करता है, तो उसको एक्चुअली लाइट चाहिए होता है। So like I said, we'll be using a simple HDRI setup. कुछ फैंसी नहीं करेंगे, we can just go to Arnold. Lights and will create a sky dome light. Sky dome basically क्या करेगा कि it will just give me a neutral light from every direction, 360 degree पकड़ लो। अगर मैं यहाँ पे इस पर render करूँगा तो I start getting something here. कुछ दिख रहा है, yes right. हाँ, अभी दिख रहा है क्योंकि हम लोग ने कुछ तो light डाल दिया at least. But मेरा main motto है कि हम लोग यहाँ पे HDRI चाहिए. So what I will do, I will select the sky dome and sky dome का जो color parameter है, यहाँ से हम लोग इसको color change कर सकते हैं. Even if I go to some different color, तो वो color का light यहाँ पे reflect करेगा मुझे। Let me turn my HDRI. So and why not plug the HDRI? So I will go to color, file, and यहाँ पे मेरा HDRI उठा देता हूँ। Okay, I'll just go to my folder here, and I will pick a HDRI. So, ये मेरा HDRI यहाँ पे है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। Yes. And this is a 2K resolution. I'm not going for 4K and 8K. Then I will shoot a render.
यहाँ पे इसका रेंडर आ गया ओके और रेजोल्यूशन आप लोग देखोगे तो 450x450 है. सो रेंडर व्यू में देयर इज समथिंग कॉल्ड एज रेंडर रीजन. सो मैं यहाँ पे इतना ही क्रॉप करके रेंडर करूंगा, मुझे ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना इसमें. अब ये होता रहेगा जस्ट लाइक एन आईपीआर फॉर मेटल राइट. यस यस दिस आईपीआर ऑन द आईपीआर बोल सकते हो सर इसको. एंड यहाँ पे एक चीज मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे मेरा प्रोग्रेसिव रिफाइनमेंट ऑन है. आर्नोल्ड में दिस इज आईपीआर थिंग. अगर मैं इसको ऑफ कर दूंगा ना तो डायरेक्टली मेरा फाइनल इमेज रेंडर होगा यहाँ. इफ आई से रेंडर फुल इमेज तो ब्लैक आएगा. ओके ब्लैक आने के बाद में सीधा रेंडर होना शुरू कर देगा. तो ये आपका फाइनल इमेज होगा. ओके प्रोग्रेसिव क्या करेगा, इट विल गो टू द स्टेप्स ऑफ शोइंग यू द रिजल्ट व्हिच इज वेरी क्रूशियल इन आवर पार्ट. हम लोग उसको प्रोग्रेसिव में देखने वाले हैं. और जैसे कि आपका यहाँ पे रेंडर जब खत्म हो जाएगा तो यहाँ पे आपको टाइम लिख के आएगा सभी okay. रेंडरिंग भी हो रहा है. ओके तो यहाँ परसेंटेज है. आई एम नॉट बॉदर विद द परसेंटेज. ओके लेट अस गो डायरेक्टली टू द मेन थिंग व्हिच वी हैव कम हियर फॉर. सो मैं यहाँ पे जाऊंगा, मैं इसको स्टॉप करूंगा. आई विल गो टू द स्टैंडर्ड सरफेस. तो ये मेरा यहाँ पे स्टैंडर्ड सरफेस जो मेन मटेरियल है वो यहाँ पे आ गया. नाउ आई एम कॉलिंग दिस एज अ मेन मटेरियल बिकॉज जो लुक डेव होता है उसमें 60-70% ऑफ द चंक इज बीन यूजिंग दिस मटेरियल. ठीक है तो ये मटेरियल से हम लोग बहुत सारी चीजें यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं. सो लेट अस ब्रेक दिस डाउन. थोड़ा इसको सेगमेंट्स में ब्रेक करते हैं कि इसके कुछ सेक्शंस दिया है हम लोग कार्नोल में. जैसे कि बेस कलर यहाँ पे दिया है. देन वी हैव स्पेक्युलर सेगमेंट. देन वी हैव अ ट्रांसमिशन सेगमेंट जैसे मेरे पीपीटी में बताया था. देन वी हैव सब सरफेस पोर्ट एंड सो ऑन. यहाँ वी हैव अ ज्योमेट्री पैनल ऑल्सो. तो अपना यहाँ पे गेम प्लान क्या रहेगा, हम लोग एक एक करके देखेंगे चीजों को एंड वो हिसाब से हम लोग उसको सीखेंगे. And then, जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बेस में आई हैव अ कलर विच विल थ्रो माय कलर. आई कैन स्विच टू एनी कलर. फॉर एग्जांपल इसको मैं ग्रे ले लेता हूँ. यहाँ पे मेरा ग्रे कलर आ गया. एंड इसका यहाँ पे ये वेट डिफाइन कर रहा है कि ये जो डिफ्यूज कलर है इसको कितना परसेंटेज में आपको दिखाना है. इफ आई गो टू जीरो इट विल बी अ ब्लैक कलर. सो बेसिकली ये पावर पकड़ सकते हो आप. ये पावर हो गया आपका. सो आई कैन जस्ट गो फॉर वन ऑल्सो. ये कलर परफेक्ट मिल रहा है. लेकिन उन्होंने 0.8 का दिया है तो हम लोग 0.8 को रख सकते हैं. सो लेट अस डू समथिंग. लेट अस अप्लाई अ टेक्सचर ओवर द कलर. सॉरी रो फॉर फाइल. लेट मी अगेन टेक अ टेक्सचर. यहां पे बस टेक्सचर्स का फाइल पड़ा हुआ है. सो वी जस्ट गो विद अ कंक्रीट टेक्सचर. फर्स्ट कंक्रीट टेक्सचर इसको मैं यहां पे ओपन कर लेता हूं. यहां पे अपडेट हो गया. अब ये मेरा यहाँ पे कॉन्क्रीट टेक्सचर है एज यू कैन सी सिंपल. एंड ये कॉन्क्रीट का हम लोग कितना देख रहे हैं 0.8 का वेट देख रहे हैं. अगर बढ़ा दूंगा तो जितना जेपीजी में आ रहा है उतना यहाँ पे आपको दिखेगा. एक चीज ध्यान में रखो कि जो डिफॉल्ट पैरामीटर होता है स्टैंडर्ड सरफेस का उसमें स्पेक्युलर होता है. यहाँ पे मींस आई एम गेटिंग अ रिफ्लेक्शन. इफ यू डायल डाउन द वेट ऑफ स्पेक्युलर टू जीरो देन आई विल गेट अ डिफ्यूज सरफेस जो हम लोग को लैम्बर्ट में मिलता है. ये मेरा डिफ्यूज शेडिंग होता है. सो इंटरकनेक्टेड है कि आप रिफ्लेक्शन कैसे डिसेबल कर सकते हैं. सी यहाँ पे मेरा लैम्बर्ट वाला फील आता है. व्हाई आई एम टेकिंग अ पॉज बिकॉज़ मैं यहाँ पे रेंडर को थोड़ा खत्म होकर एलाफ कर रहा हूँ. सो नाउ आई विल जस्ट गो एंड इंक्रीज द वेट. मेरा एक का वेट हो गया. देन यहाँ पे एक पैरामीटर है विच इज नोन एज द डिफ्यूज रफनेस. ये बेसिकली ओरिनायर जो अपना ये है एल्गोरिदम है उस पर बेस्ड है. ये क्या करेगा कि आपको हार्ड सरफेस जो होता है जैसे कॉन्क्रीट हो गया, मार्बल हो गया, सैंड हो गया, इसका आपको फील लेके आएगा. इफ आई टेक अ सर्टन सेक्शन ऑफ दिस, लेट मी नॉट टेक द एंटायर मॉडल, थोड़ा सा ही पार्ट लेते हैं. आई इंक्रीज द डिफ्यूज रफनेस. सी व्हाट विल हैपन. थोड़ा सा इसके ऊपर ब्लैक कलर का कोट आएगा एंड सिर्फ एजिस पे थोड़ा व्हाइट रहेगा. तो इसने क्या किया, इसने क्या किया कि इसने थोड़ा सा रफनेस डाल दिया इसके अंदर. He added a what do you say a noise layer you can see. तो बाजू का मेरा तो without ये वाला था. यहाँ पे मैं इसको कम करूँगा तो पूरा वापस मेरा normal हो जाएगा. This can also be used for leather. Leather के लिए आप लोग इसको use कर सकते हो. Not an issue. तो basically जो three अपना parameters था वो अपना base का था. इसके बाद एक बहुत interesting parameter है that is known as metalness. एक्चुअली इसको अलग ने बेस में डाला है बट एक्चुअली दिस इज डायरेक्टली कनेक्टेड विद द स्पेक्युलर एस्पेक्ट ऑफ द सरफेस. जैसे कि आपको गोल्ड निकालना है, सिल्वर निकालना है तो आपको मेटलनेस से खेलना पड़ेगा.
देखो अभी आपके पास में आर्नोल्ड 5 है, आई डोंट नो मेनी पीपल मस्ट वर्किंग विद आर्नोल्ड 4 वर्जन आल्सो, 4 में ये मेटल मेश नहीं है, उस टाइम पे हम लोग को आईओआर से खेलना पड़ता है। ओके, यहां पे आप, यहां पे आपको क्या उन्होंने लाइफ इजी करके दिया है। सो बेसिकली मेटल मेश क्या करेगा, मेटल नाइफ, मेटल मेश विल इंट्रोड्यूस अ बिट ऑफ रिफ्लेक्टिविटी टू द ऑब्जेक्ट। मैं यहां पे क्या करूंगा, इसको ब्रेक कनेक्शन कर दूंगा, इसको निकाल दूंगा, आई विल स्विच माय कलर टू वाइट कलर, मेरा यहाँ पे सरफेस पूरा व्हाइट हो गया। अगर आपको क्रोम निकालना है, मैं क्या करूंगा, मेटल मेश को सीधा शूट करूंगा एक मिनट। ओके, ये सीधा मेरे को क्रोम आ गया, सिंपल दिया उन्होंने फंडा। ये अभी आप लोग आर्नोल्ड 5 में इजीली कर सकते हो। अगर आप लोग पुराने वर्जन में जाओगे तो मुझे यहाँ पे आईओआर को खेलना पड़ता था। एक चीज खाली मैं बताना चाहूंगा, व्हेनेवर यू इंक्रीज द मेटल मेश, आईओआर फेड हो जाता है, cannot access the IOR. And what is IOR? I will come later in this chapter only. इस पे आऊँगा what is IOR. Basically अपना ऐसा हो गया। तो मैंने बताया था कि इसको हम लोग specular से link कर सकते हैं। अभी यहाँ पे ऐसा क्यों दिख रहा है? क्योंकि specular में there is a parameter called as roughness. Roughness आपका जो reflection है उसको वो थोड़ा blur कर देता है। By default अगर मैं इसको zero करूँगा तो मुझे mirror type में reflection मिलेगा। I'm getting a mirror surface यहाँ पे। एकदम भी मत बढ़ाओ, एकदम बढ़ाओगे तो आपका फिर वो नॉर्मल डिफ्यूज वाला सरफेस बन जाएगा। सो बेसिकली क्या मैं बताया कि आप वी कैन जस्ट प्ले विद द मेटलनेस एंड वी कैन प्ले विद द रफनेस वैल्यू, 0.2 इज गिविंग मी अ गुड इफेक्ट। Now, how about if I want to create a gold ka layer? अगर मुझे इसको gold में convert करना है या aluminium में convert करना है, I can do that easily. Metalness doesn't disable the base color. Metalness का जो base color है उसके साथ में खेलेगा. So base color में जाओ, इसको थोड़ा सा ऐसा yellowish color में लेके आ जाओ. So now I am getting a gold color. Rather than going here and applying the preset of chrome. Okay, I can directly play with here. तो आप लोगों को इतना मालूम पड़ेगा कि at least metalness हम लोग यहाँ पे surface निकाल सकते हैं। And ये part क्या काम कर रहा है? Specular क्या काम कर रहा है कि इसका जो specular है, actually what is specular? Specular is the reflection of the light source onto the model. Okay. मैं reflection को देख के decide कर सकता हूँ कि मेरा light source कौन से angle से यहाँ पे आ रहा है। अगर मैं HDRI को closely देखूंगा, जिसको closely देखूंगा तो मैं यहाँ पे decide कर सकता हूँ कि मेरा light ये एंगल से यहाँ पे गिर रहा है, तो मैं इसका जो व्यूइंग एंगल है इसको मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। I can go for bluish color, for example. तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा bluish tone आएगा। यहाँ पे अभी मुझे इतना नहीं दिख रहा है क्योंकि it's directly connected with the metal mesh. आप लोग एक चीज देखो, अगर मैं इसको थोड़ा चेंज करने जाऊंगा ना तो मेरा जो गोल्ड है वो थोड़ा सा डार्क होने लगेगा। इट विल लुक लाइक अ रियलिस्टिक गोल्ड। ओके, तो मैं यहाँ पे इतना आ गया। If I am bringing this to one, for example, अगर मैं इसको white में लेके जाऊंगा, तो वो इतना dark नहीं आएगा अभी, वो एक ही pattern में जा रहा है। Okay. So this is the variation which we can implement while working with the metals. तो ये फंडे पे आप लोग बहुत सारी चीजें कर सकते हो। आप लोग यहाँ से चाहिए तो निकल है, तो डार्क कलर में आता है, थोड़ा सा रस्टेड टाइप में लेके जा सकते हो। I can go for 0.5. So basically ये अपना यहाँ पे metalness का introduction था, ठीक है। So before moving forward, metalness का हम लोग सिर्फ एक और चीज यहाँ पे देखते हैं कि how we can break the metalness parameter. For example, होता क्या है कि metalness is going from 0 to 1. 0 मतलब black color है और 1 मतलब white color है. Like we said in the color कि हम लोग black to white जाते हैं यहाँ पे. तो I can also drive this using a map. तो हम लोग अभी करके देखते हैं। मैं क्या करूंगा, यहाँ पे सिंपली कलर में I will again put the same map which I put. Okay, मैं यहाँ पे एक रेड कंक्रीट मेरा है, मैं इसमें यहाँ पे इंप्लीमेंट कर देता हूँ एंड आई विल इंक्रीज द मेटलनेस एंड रफनेस को आई विल गिव 0.3. जैसे आप लोग देख सकते हो कि पूरा मेटल हो गया। Yes. Start to end is a total metal. तो यहाँ पे मुझे ऐसा फील नहीं चाहिए।
व्हाट इफ आई वांट अ रस्टी काइंड ऑफ मेटल, थोड़ा रस्ट चाहिए मुझे, तो आई कैन डू दिस वाया यूजिंग कस्टम टेक्सचर्स. तो क्या करूंगा, आई जस्ट स्विच टू माय हाइपरशेड, देन आई विल सिलेक्ट दिस मटेरियल. मैं इसको पहले क्लियर कर देता हूं यहां पे, एंड इसको सिलेक्ट करके आर्नोल्ड व्यू जो है उसमें अच्छी खासियत बात क्या है कि आप लोग यहां से ना ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं, एंड आई विल से शो इनपुट आउटपुट. इसका इनपुट आउटपुट यहां पे मुझे मिल गया. ओके, अब मैं यहां पे क्यों गया, क्योंकि अगर आपको मेटलनेस हो गया, रफनेस हो गया, आप लोग यहां से टेक्सचर को इनपुट नहीं कर सकते, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा. इट विल कंडक्ट द आउट अल्फा नॉट द आउट कलर. मैं जो लोग नए हैं उन लोग के बता देता हूं कि आर्नोल्ड शेडिंग में आपको ये ग्राफ का सारा लेना पड़ेगा, क्योंकि इट एक्सेप्ट अ सिंगल वैल्यू. एक्चुअली वो वेक्टर और फ्लोट का हिसाब किताब है. तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करता हूँ. ऐसा फाइल क्रिएट किया, मैं प्रेस टैब, मैं राइट फाइल टेक्सचर, ओके, एंड देन यहाँ पे जाके आई विल जस्ट टेक अ अल्फा मैप. अब ये अल्फा आपको नेट पे मिल जाएगा, यू कैन जस्ट सर्च फॉर नॉर्मल अल्फा. तो आपको यहाँ पे नॉर्मल अल्फा ले सकते. इसी टाइम लाइकिंग दिस थिंग, ये अच्छा लग रहा है मुझे. Now, if you want to connect this with the metalness parameter, अगर मैं out color को यहाँ पे अभी लेके जा रहा हूँ ऐसा, ये fade हो जाएगा. इसी ये मुझे वो accept ही नहीं कर रहा है, because out color जो है, वो actually तुम्हारा vector है, RGB आ रहा है, तीन value है, and ये तुम्हारा single value है, इसे float value. तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, कोई भी एक parameter को यहाँ पे connect कर लो. Okay, so I can just take my R. And I can connect into the metalness. See, okay. यहाँ पे मुझे instantly फर्क दिख रहा है. जो मेरा dark वाला area था, वो यहाँ पे मुझे दिख रहा है. ये मेरा dark area यहाँ पे. But वो उठ के नहीं आ रहा है अभी. It's not showing the way I want. तो उसके लिए मुझे इसको थोड़ा सा contrast देना पड़ेगा. Like what we do in Photoshop, हम लोग थोड़ा contrast देते हैं. तो हमको देना पड़ेगा. Yes. उसको हम बहुत सारे तरीके से दे सकते हैं. Like I said, we will use a bit of Arnold textures also. So what I will do, मैं इसको ना यहाँ पे तोड़ देता हूँ. I can press delete. And Arnold का एक बहुत ही अच्छा texture है, which is known as the AI color correct. ये basically आपको color correction जो आप लोग करते हो Photoshop में, आपको यहाँ पे जाके कर देगा. So अभी ये जो है, वो इसके through इसके pipe में जाएगा. So it will first go to the इनपुट ऑफ दिस AI कलर करेक्ट, एंड इसका आउट कलर जो है R, वो जाएगा मेटलनेस. ओके, अभी मुझे यहाँ पे ऐसा दिख रहा है. वन मोर थिंग, आई गिव यू अ नाइस, यहाँ पे वी हैव आइसोमेट्रिक सिलेक्टेड करके. इससे क्या होता है कि रेंडर में आप लोग जो नोड को सिलेक्ट किया है वो आपको सिर्फ यहाँ पे दिखेगा. ओके, it will not render the entire image, it will only render the node which you have selected. So it is very good when doing the deep process. So main isko color correct ko select karunga, and yahan pe aisa aa gaya. Ye bahut hi zyada matlab itna red and whites nahi hai, so red and black nahi hai. So kya karunga yahan se, I can start increasing the contrast value. Let me increase. So basically it is going beyond the one value. Main isko thoda zyada contrast aa gaya. सिंगल वर्कफ्लो से आपका देखो यहाँ पे कनेक्शन मिल रहा है, और आपका जो प्रोसीजरल जो हम लोग बात कर रहे थे आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक मिल रहा है. I'm just allowing it to complete the render. So, we can see it well. Okay. Will not take much time. The render is complete. Now, if I zoom, you can see it. That here, I'm getting a little bit of it. If I look at this texture here, then where I'm getting white, there I'm getting a metalness. Okay. So, this was the creative process how we can use this parameter, metalness parameter. So मैं यहाँ पे और आगे जाता हूँ, मैं इसको break कर दूँगा. I don't need this. इसको ऐसे यहाँ पे रखते हैं. Also I will remove this.
एंड आई कभी कभी रेंडर नहीं होगा तो आप लोग यहाँ से एक बार अपडेट फुल स्पीड बोलो. सो लेट मी गो बैक टू माई मेटलनेस वैल्यू, उसको थोड़ा मैं क्रोम कर देता हूँ. लेट मी एक्सप्लेन अबाउट द रफनेस. अभी रफनेस क्या करेगा? सी रफनेस जैसे बताया कि वो ब्लर कर रहा है, आप लोग को मैंने बताया था. तो लेट अस डू वन थिंग, लेट अस प्लग दिस सेम इमेज इनटू द स्पेक्युलर रफनेस नाउ. देखते कि रफनेस का कैसा हाल हो रहा है. सो आई विल जस्ट टेक द आर पैरामीटर एंड प्लग इट इनटू द स्पेक्युलर रफनेस. यस अभी अभी देखो आप लोग का यहाँ पे क्लियर है एंड यहाँ पे मेरा थोड़ा ये आ गया. व्हाट यू कैन सी यू गेटिंग दैट काइंड ऑफ थिंग, रफनेस काइंड ऑफ थिंग. सो ऐसा हम लोग कर सकते हैं. आई जस्ट वांट टू से वन थिंग कि जो लोग सब्सटेंस पेंटर में काम कर रहे हैं, सब्सटेंस पेंटर में यू गेट लॉट ऑफ मैप्स, रफनेस मैप मिलता है. ऑल्सो यू गेट अ मेटलनेस मैप, आपको सब्सटेंस मेटलनेस मैप भी मिलता है. तो आप लोग यहाँ पे प्लग कर सकते हो. अगर आपको टेक्निकली देखना है कि आप लोग इसका यूज कहाँ पे कर सकते हो, तो आप जो टेक्सचर यूज कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आई एम यूजिंग दिस रेड कॉन्क्रीट फॉर एग्जाम्पल, जो यहाँ पे ऑलरेडी पड़ा हुआ है. तो अभी अगर जो मेरा यहाँ पे स्पेक्युलर आ रहा है वो पूरे ऑब्जेक्ट पे आ रहा है, ना कि ये टेक्सचर के हिसाब से आ रहा है. इट इज नॉट कमिंग थ्रू द टेक्सचर, इट इज कमिंग थ्रू द ऑब्जेक्ट. तो आप लोग क्या कर सकते हो कि इसका एक ब्लैक एंड व्हाइट इमेज बना के रफनेस में डाल सकते हो, तो वो हिसाब से यहाँ पे आएगा. ठीक है, बट वी विल टेक अनदर इमेज जस्ट टू शो यू. मेरे पास एक इमेज है जो बहुत ही ज्यादा हाई कॉन्ट्रास्ट वाला इमेज है. आई वांट टू शो यू समथिंग. वो इमेज मेरा यहाँ पे कहाँ पे तो है, ये वाला है. आई विल प्लग द आउट आर टू द स्पेक्युलर रफनेस. ओके, जैसे मैंने बताया था कि हम लोग यहाँ से 0 to 1 जा रहे हैं. मींस ब्लैक मींस टोटल शार्प रिफ्लेक्शन और व्हाइट मतलब ब्लर हो जाएगा. तो देखो यहाँ पे मेरा ब्लर था, मैं इसको अगर यहाँ पे आप लोगों को ऑन ऑफ करके दिखाऊंगा आइसोलेट करके, यहाँ पे मेरा व्हाइट है तो यहाँ पे मुझे कुछ भी स्पेक्युलर नहीं मिलेगा. सी आई एम नॉट गेटिंग द स्पेक्युलर हियर, मुझे सिर्फ यहाँ पे उसका स्पेक्युलर मिल रहा है. तो ये टाइप से वी कैन जस्ट टेक द यूज ऑफ स्पेक्युलर ऑल्सो. देन ऑल्सो आई हैव सर्टन सेक्शन हियर. आई मैं भी आई आर पे जाता हूँ. What basically IOR is, IOR stands for index of refraction. मैं IOR को और हम लोग ज्यादा कवर करेंगे जब मैं ट्रांसमिशन में जाऊंगा थोड़ी देर में. IOR basically is used for many things. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हमें टेक्निकल लैंग्वेज बोलने जाऊंगा तो IOR represents your Fresnel angle. मतलब ये स्टार्ट करेगा परपेंडिकुलर से, मतलब एजिस से, और वो आगे बढ़ेगा आपके पैरेलल से. अगर मैं इसको IOR कर रहा हूँ 1.1 का, तो ये सिर्फ मुझे यहाँ पे तो एजिस पे दिख रहा है. लेट मी चेंज माय स्पेक्युलर कलर टू रेड. नाउ आई एम ओनली गेटिंग द रिफ्लेक्शन ऑन द साइड ऑफ माय मॉडल. दिस इज द फ्रेनेल इफेक्ट. अगर मैं इसको 5 कर रहा हूँ तो पूरा पैरेलल आ रहा है, पूरा ऑब्जेक्ट पे आ रहा है. यस, तो जैसे तुम लोग को बताया था कि आर्नोल्ड 4 में हम लोग क्या करते थे मालूम है, इसको है ना 25 करते थे. तो 25 करेंगे तो आपको क्रोम मिलेगा. और फिर हम लोग इसको 0.2 करते थे, वही चीज देखो यहाँ पे भी आ गया. इसीलिए कारण है कि जब हम लोग मेटलनेस को घसीटते हैं एक की तरफ तो यहाँ पे डिसेबल हो जाता है. आईवर के डिसेबल. सो बेसिकली इट एक्ट्स लाइक अ फ्रेनेल. इसका आपको कभी यूज आएगा जब हम लोग ट्रांसमिशन में जाएंगे तो हम लोग इसका यूज कर सकते हैं. सो आई विल जस्ट कीप 1.53 एंड एज यू कैन सी यहाँ पे ना आई एम गेटिंग द 3 लाइंस. ये हम लोग ने यहाँ पे थोड़ा प्रीसेट दिया है कि हर एक चीज का एक आयोआर है. जैसे मुझे डायमंड चाहिए, डायमंड का 2.4 समथिंग है. तो विल एक्सप्लोर दिस इन द ट्रांसमिशन. आप लोग यहाँ पे इसका हेल्प ले सकते हो. ओके, सो आई विल कीप द 1.53 व्हिच इज द स्टैंडर्ड फॉर एनी मेटल. मैं इसको थोड़ा वाइट कर देता हूँ समथिंग एंड मेटलनेस को बढ़ा देता हूँ. ओके, आयोआर यहाँ पे नहीं चाहिए. नाउ वी विल गो टू द लास्ट ऑप्शन व्हिच इज द एनिसोट्रॉपी. एनिस्ट्रोफी मतलब आपका जो ब्रश मेटल होता है वो आपको आएगा. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको बढ़ा दिया, इसको मैंने 1 कर दिया. देखो वो एल्यूमिनियम टाइप का फील आ गया, जो हम लोग बर्तन में देखते हैं, यूटेंसिल्स में देखते हैं, वो वाला फील यहाँ पे आ गया.
रिफ्लेक्शन भी चेंज होगा, हाँ रिफ्लेक्शन भी चेंज होगा आपका, देखो वर्टिकल में आ गया, और यहाँ से हम लोग इसको थोड़ा रोटेशन दे सकते हैं, आई कैन गिव 0.5 इंट्रोडक्शन था स्पेक्युलर का, ठीक है। सो अभी हम लोग सर ट्रांसमिशन में जाते हैं आगे। So I'll just take a new scene here. Okay. Let's go stop coffee. I have a special scene for the transmission. अब मेन चीज पे आते हैं जहाँ पे लोगों को बहुत दिक्कत होता है वो है कास्ट टाइम। Just this is also a simple thing क्योंकि आपने कुछ नहीं किया, मैंने आपको ग्लास मॉडल किया है और उसके अंदर एक स्पीयर है। Okay. और यहाँ पे कुछ लाइटिंग भी नहीं है। तो अगेन आई विल जस्ट डू सेम थिंग, आई विल गो टू लाइट्स, स्काईडम लाइट कलर में जाके विल पिक द एचडीआर है व्हिच वी वांट, लेट अस गो विद सेम एचडीआर एंड इसको पकड़ के आई विल गिव अ एआई स्टैंडर्ड सरफेस एंड अंदर वाले को मैं दूंगा यहाँ पे कारपेंट शेडर, ये हम लोग अपने कार वाले एग्जांपल में देखने वाले वर्चुअल, तो मैं कारपेंट में जाता हूं, ये रेड कलर का है, मैं यहां पे इसको अभी रेंडर शूट करूंगा, जस्ट टेक अ रेंडर, ठीक है। अभी ये थोड़ा सा ऐसा आ रहा है तो मुझे यहां पे इसको थोड़ा देखना पड़ेगा कि ये कैसा है, लेट अस टेक बेटर ज़ूम, ओके, एंड इसका रेजोल्यूशन बहुत ज्यादा थोड़ा सा हाई है तो मैं इसको थोड़ा सा गिरा देता हूं। Let us go with 720 by 206. So basically, जब आपको ये करना होता है, when you want to create a glass, to understand few things. Refraction means हम लोग का transparency होता है कि how fast the object can absorb the rays. तो हम लोग क्या करेंगे? सबसे पहली जो चीज करेंगे, वही इसके shape mode में जाके, I will just disable the opaque option यहाँ. ये on रहता है. हम लोग उसको यहाँ पे ऐसा ऑफ करना है। इसको ऑफ क्यों करना पड़ता है कि इट इज ट्रीटिंग द ऑब्जेक्ट एज अ ओपेक, तो आपको कभी कभी ब्लैक आता है, बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। मेरे स्टूडेंट्स में तो बोलता है कि सर मेरा जब हम ग्लास क्रिएट करेंगे तो हम लोग को ब्लैक कलर का एक लेयर आता है उसके ऊपर, तो आप लोग मेक श्योर कि आपका ओपेक यहाँ पे डिसेबल होना चाहिए। उसके बाद में और सेकेंड भी मेन थिंग क्या है अपना कि हम लोग को यहाँ से हम लोग को यहाँ से रेंडर सेटिंग्स में से एक और देखना है कि वी हैव टू मेक श्योर कि अपना जो रे डेप्थ का वॉल्यूम है ट्रांसमिशन का ज्यादा होना चाहिए। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे 8 होता है, एटलीस्ट 8 तो रखो, अगर आपका 2 रहेगा तो आपको पूरा ग्लास ब्लैक आएगा। एंड देन व्हाट वी कैन डू, वी कैन सिंपली गो टू द असाइन शेडर, ट्रांसमिशन में जाएंगे और उसको यहाँ पे 0 कर देंगे। जैसे मैं वेट को यहाँ से बढ़ाते जाऊंगा, डिफ्यूज मेरा यहाँ पे देखो क्या होता है, डिफ्यूजेबल हो जाएगा। इसमें डिसेबल हो गया, मैं इसको रन कर लेता हूं, सी आई एम गेटिंग अ ग्लास। अरे ऐसा क्यों आ रहा है, क्योंकि जैसे बताया था कि यहाँ पे अपना रफनेस है तो थोड़ा सा 0.2 है, तो उसको मैं 0 ही करता हूं। बन गया ग्लास, सिंपल में बन गया। क्यों बना मालूम है, क्योंकि अपने पास में एचडीआर है। ये भी एक पॉइंट है कि ऐसा मत सोचो कि हाँ हम लोगों ने बढ़ाया तो मेरा भी ग्लास बन जाएगा, ऐसा नहीं है, आपको एक प्रॉपर लाइटिंग की जरूरत है। ओके, जैसे कि अमित सर ने स्टार्टिंग में इंट्रो में बताया था कि लाइटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेक द ऑब्जेक्ट लुक बेटर, तो आपका जैसा एचडीआरआई रहेगा उतना अच्छा आपको यहाँ पे रिफ्लेक्शन आएगा। यस करेक्ट। सो व्हाट आई कैन डू, आई कैन सिलेक्ट द ग्लास एंड आई कैन जस्ट गो टू द ट्रांसमिशन एंड यहाँ पे आई विल सी अ बिट ऑफ पैरामीटर्स की, फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे आईओआर दिया है। अभी IOR क्या करता है, IOR represents the type of glass which are aiming for, a type of liquid. For example, अगर मुझे पानी दिखाना है तो यहाँ पे 1.33 कर दूंगा, इससे क्या हो जाएगा कि इसका देखो रिफ्लेक्शन का पावर थोड़ा कम होगा, पैनल मेरा कम होगा। अगर मैं इसको IOR को एक के अंदर लेके जा रहा हूँ, मैं 0.9 कर रहा हूँ, तो ऐसा हो जाएगा।
I'm getting a clean glass which can be used for clean water. अगर मैं इसको डायमंड लेके जा रहा हूँ तो फिर बात अलग ही हो जाएगी, वो पूरा एकदम ऐसा जाड़ा वाला ग्लास है. करेक्ट, बिकॉज़ डायमंड हैज अ हाई आईओआर. आईओआर मींस आपका कितना ज्यादा रिफ्लेक्शन यहाँ पे आना चाहिए, करेल लाना चाहिए, रिफ्लेक्शन लेवल को आप ये कर लो, खेल रहे हो आप. यस करेक्ट, खेल रहे हो. एग्जैक्टली, तो मेरा पॉइंट यही है कि अमित सर बच्चों को मुझे बताना है कि आप लोग ये प्रीसेट मत यूज करो, आप खुद का प्रीसेट बनाओ. क्या होता है इसमें सब चीज नहीं है, कभी कभी क्या होता है कि हम लोग कुछ चीज करना पड़ता है और फिर यहाँ पे हम लोग का स्ट्रगल शुरू होता है कि हम लोग को मालूम ही नहीं एक्जेक्टली हाथ किसको लगाना है. यस करेक्ट, एटलीस्ट हाँ एटलीस्ट अभी क्या होगा कि एटलीस्ट पीपल विल गेट अ रफ आइडिया कि एटलीस्ट हम मुझे यहाँ से स्टार्ट करना है फॉर द सर्टन इफेक्ट. तो यहाँ पे आई कैन स्टार्ट डूइंग दिस थिंग. रफनेस को मत बढ़ाओ, रफनेस को अगर आप लोग बढ़ाओगे ना तो इट विल गो टूवर्ड्स द फ्रॉस्टेड काइंड ऑफ इफेक्ट. जो फ्रॉस्ट वाला इफेक्ट होता है वो आपका यहाँ पे शुरू हो जाएगा. करेक्ट करेक्ट, जैसे कि पानी जम गया है जिसके अंदर हम लोग कुछ दिखा रहा है, तो वी कैन डू दिस काइंड ऑफ. इसका ड्रॉबैक क्या है कि बहुत टाइम लेता रेंडर, बहुत टाइम. मैं इसको हाई पे निकालूंगा तो अपना वेबिनार खत्म हो जाएगा, रेंडर होते ही रहेगा. चले इसको क्या करेंगे, इसको हम लोग 0.01 एंड लेट अस प्ले विद द ट्रांसमिशन का कलर. अब कलर कैसा होता है कि कलर को थोड़ा ही बढ़ाओगे ना तो फिर वो ज्यादा हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल इफ आई वॉन्ट ब्लूइश कलर ग्लास, I can just increase slowly. मैं थोड़ा भी करूंगा तो मेरा कलर इंट्रोड्यूस हो जाएगा. तो मैं क्या करूंगा, मैं इसको यहाँ पे लेके जाऊंगा ऐसा. Then I want to show some certain option which is known as the depth option. अभी ये depth क्या करता है कि ये मेरा जो transmission का depth है उसके साथ में खेलेगा कि उसके अंदर का जो volume है उसको कम ज्यादा करेगा. अगर मुझे ये color रखना है लेकिन इतने एरिया में नहीं रखना है तो मैं क्या करूंगा, डेप्थ को बढ़ाते जाऊंगा. आई विल से डेप्थ ऑफ वन. देखो ये कलर है मेरा लेकिन यहाँ पे आ रहा है. इफ आई गो फॉर 0.5 इज कमिंग ओनली ऑन द एरिया वेयर द ट्रांसमिशन इज हाई, वेयर डेप्थ इज हाई, ये जाड़ा वाला सरफेस है. तो बेसिकली डेप्थ क्या करेगा, आपका जो ट्रांसमिशन का जो कलर है उसको वो फेड करते जाएगा. अब ये किसके लिए दिया है, मान लो आपको थोड़ा सेमी कलर का कुछ एक ऑब्जेक्ट चाहिए तो आई कैन गो फॉर 0.25 टाइप में हो गया. इफ यू आर डूइंग अ ग्लास ऑफ अ कार तो थोड़ा कलर में चाहिए, यू कैन ट्राई डूइंग दिस स्टफ. डेप्थ हो गया, बेसिकली यू कैन जस्ट इंक्रीज ऑल टू गेट. तो बेसिकली ये अपना एक बेसिक जनरल ओवर एंड ट्रांसमिशन का. अगर आप लोग वेट यहाँ से कम करोगे ना तो आपका पूरा कम होता जाएगा. सो मेक श्योर ऑलवेज स्टैंड विद द वन पैरामीटर. एंड आई विल जस्ट एक्सप्लेन अ लास्ट फंडा यहाँ पे कि अगर मैं यहाँ से रेट डेप्थ का ट्रांसमिशन को कम करता हूँ तो ठीक क्या हो रहा है. बच्चों का कंप्लेंट होता है ब्लैक आ रहा है, तो प्लीज आप लोग एक बार चेक कर लो, एटलीस्ट इट शुड बी ऑन 6 टू वर्क. मैं तो इसको 10 रखता हूँ, इसका जो मैक्सिमम रेट है तो इसको 10 रखता हूँ, तो क्या हो जाएगा हमें क्लियर आ जाएगा. As you can see, I'm getting a clean transparency. Yes. So, ये अपना तीन पैरामीटर्स यहाँ पे कवर हो गया. स्कैटर इज बेसिकली फॉर लिक्विड, हम लोग यहाँ पे लिक्विड इफेक्ट्स को कर सकते हैं. मतलब मुझे चॉकलेट का फ्लो निकालना या हनी दिखाना है उसके लिए हम लोग उसको भी यूज कर सकते हैं. सो व्हाट वी कैन डू इज, मैं इसके लिए और फाइल मेरे पास है, वो फाइल हम यहाँ पे ओपन करते हैं. ये थोड़ा अपना बहुत इम्पोर्टेंट वाला फंडा है. सो लेट मी ओपन दैट फाइल. ये वाला एक बेसिक फाइल है. बेसिकली क्या किया अमित सर यहाँ पे, मैंने कि इसको बायफर्स्ट में थोड़ा सिमुलेट किया है लिक्विड मार के. ओके, इसका 15 फ्रेम्स का मैंने एलएमबी कैश यहाँ पे कैश कर दिया. सो बेसिकली ये अपना ऐसा कुछ तो फ्लो जा रहा है. यहाँ पे कुछ भी नहीं है ना, लाइटिंग वाइटिंग कुछ भी नहीं है. दिस बेसिकली जस्ट इसका खाली यहाँ पे यूवी का इंफॉर्मेशन राइट किया है मैंने बस. अभी अगर मैं इसको एक लाइट डाल कर रेंडर भी करूंगा तो कुछ नहीं आने वाला. अब ये पर्टिकुलर सीन के लिए हम लोग थोड़ा HDRI को चेंज करने वाले हैं. वी विल गो टू अ डिफरेंट HDRI. वी विल मोस्टली गो विद दिस स्काईलाइट गैराज ओपन करना है. देन आई विल टेक अ रेंडर. लेट मी जस्ट चेक द रेंडर सेटिंग्स कितना यहाँ पे रेंडर सेटिंग्स. ठीक है, फाइल है ऐसा आ रहा है.
सो जब आप लोग लिक्विड बनाते हो तो यू हैव टू प्ले विद द स्कैटर वॉल्यूम. तो मैं इसको राइट क्लिक करके अगेन आई विल असाइन अ न्यू एआई स्टैंडर्ड सरफेस. एंड एआई स्टैंडर्ड सरफेस में जाके मैं इसका पहला ट्रांसमिशन ये कम कर दूंगा, बढ़ा दूंगा. नाउ आई एम गेटिंग अ लिक्विड काइंड ऑफ इफेक्ट. यस, बट मुझे इसको लिक्विड नहीं बनाना है, मुझे इसको बनाना है काइंड ऑफ हनी चॉकलेट, उसको वैसा मुझे फ्लो देना है. तो इसके लिए मुझे यहाँ पे स्कैटर कलर को खेलना पड़ेगा. तो मैं स्कैटर का जो कलर है उसको यहाँ पे मैं कर दूंगा काइंड ऑफ दिस काइंड ऑफ थिंग. नथिंग इज हैपनिंग. ओके, मैं इसका भी कलर थोड़ा सा ऐसा ऑरेंज में करता हूँ. यस, नाउ आई एम गेटिंग दैट काइंड ऑफ जेली काइंड ऑफ इफेक्ट. अब मुझे यहाँ पे रफनेस को 0.1 करना पड़ेगा. एंड यहाँ से अब मैं डेप्थ को खेल सकता हूँ. जैसे कि मेरा डेप्थ है, अगर मैं डेप्थ को बढ़ाते जाऊंगा ना तो जो मेरा लिक्विड है ये मेरा लिक्विड ट्रांसपेरेंट होते जाएगा. यस करेक्ट. लेट हाँ, लेट मी गो टू 0.5. 0.5 पैरामीटर से ऐसा हो जाएगा. इफ आई गो टू 0.15 थोड़ा सा ऐसा. करेक्ट. तो ये बेसिकली बहुत जन को फंडा मालूम नहीं कि हम लोग स्कैटर्स एक्चुअली यहाँ पे लिक्विड को सिमुलेट कर सकते हैं. अगर मुझे इसका कलर नहीं पसंद आ रहा है तो आप स्कैटर का कलर चेंज कर लो. यू कैन गो फॉर अ काइंड ऑफ मोर डार्कर कलर इफ यू वांट काइंड ऑफ दिस. इसको थोड़ा सा फेड कर दो तो आपका ऐसा हो जाएगा. ओके, तो आपका एक जेली काइंड ऑफ फील हो गया. अगर मैं इसको दूसरे फील्ड पे भी लेके जाऊंगा तो मेरा ऐसी फील देने लगा. बट व्हाट इफ आई वांट टू क्रिएट अ चॉकलेट का फ्लो. तो उसके लिए आपको स्पेक्युलर को वाइट रखो, यहाँ पे इसका 0.01 रखो डेप्थ वैल्यू, और इसको आप लोग थोड़ा सा डार्क में देखना. आई कैन ब्रिंग इट टू अ बिट ऑफ दिस कलर एंड काइंड ऑफ दिस कलर. सो आई एम गेटिंग अ चॉकलेट फ्लेवर. यस करेक्ट. या इन द मीनवाइल किसी को भी कोई क्वेश्चन वगैरह पूछना है तो दे कैन आस्क द क्वेश्चंस. या श्योर पूछो. या Now you can continue. जैसे कोई question आता है तो I will raise the question. Okay sir, no issue. मैं 2 seconds रुका हूँ sir, जरा clear करके दिखाना है render का. Okay sir, render दिखा रहा हूँ. Yeah. तो या किसी को भी अगर कोई भी question पूछना है, you can definitely ask the question and get the answer now itself. Yep. It's rendering and looking good. Yes. देखो सर यहाँ पे अभी फ्लो आ रहा है. यस करेक्ट विजय. ठीक है, तो ये अपना बेसिकली चॉकलेट का फ्लो यहाँ पे हो गया. यहाँ पे ये ऐसा ब्लर क्यों आ रहा है क्योंकि 0.1 है वो रफनेस. और ये सेम चीज यहाँ पे उन्होंने दिया है सर. प्लीज अगर आप प्रीसेट्स में जाओगे देन दे हैव गिवन दिस हनी प्रीसेट. मिल्क हो गया, हनी हो गया. सो बेसिकली चीज क्या है कि ये यही चीज है कि हम लोग यहाँ से इसको चेंज कर सकते. देखो उन्होंने हनी दिया लेकिन वो हनी लगता ही नहीं है क्योंकि इसका डेप्थ वैल्यू में एक दिया. तो हम लोग इसका डेप्थ वैल्यू दे दिया बट इट्स नॉट वर्किंग. हां इट्स नॉट वर्किंग. एटलीस्ट हम लोग का भी एटलीस्ट अभी एडिट करने आ जाएगा कि हम लोग क्या एडिट करना है इसमें. करेक्ट. एंड वी कैन जस्ट मेक दिस अ रेड कलर तो प्रॉपर हनी लगेगा. बट यस, तो बेसिकली ये अपना एक ट्रांसमिशन का ये था. हां एक मेन अपना थिंग. और अगर आपको इसके ऊपर मतलब ट्रांसमिशन का रफनेस बढ़ाना है तो यू कैन गो विद द एक्स्ट्रा रफनेस करेंगे. Okay. So this thing is covered. So let us move ahead. ये फाइल में एक चीज है यहाँ पे मेरे पास में कुछ डायमंड्स. So diamonds को I can just give a nice HDR. बेसिकली सर कैसा है टेक्निक के ऊपर मेन कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे ना तो फटाफट आ जाए. यस सर. देन आई कैन सिलेक्ट दिस जेम्स, राइट क्लिक स्टैंडर्ड सरफेस एंड देन यहां पे जाके मैं इसका ट्रांसमिशन बढ़ा दूंगा ऐसा. एंड आई विल जस्ट क्लिक अ रेंडर. यहां पे ऐसा आ रहा है. एंड यहाँ पे मुझे अभी डायमंड का थोड़ा फील लेके आ रहा है तो मैं इसको रफनेस को 0.010 करूंगा पहली चीज. देन यहाँ पे आईओआर है तो आईओआर को मैं यहाँ पे बढ़ा दूंगा. मैं कर दूंगा डायमंड 2.4.
डायमंड आ गया एंड डायमंड के लिए मैं यहाँ पे फाइल की ओपन किया स्पेशली बिकॉज आई वॉन्टेड टू शो यू दिस ऑप्शन डिस्पर्जन एप वैल्यू। ये क्या करता है कि ये इसके अंदर थोड़ा प्रिज्म टाइप का फील लेके आया। इफ आई गो एंड से डायमंड आई एम गेटिंग दिस इनसाइड कलर्स तो आपका प्रिज्म टाइप में इफेक्ट आ गया। यस करेक्ट। अच्छा आप इसका एनिमेशन करोगे तो बहुत सही लगेगा। सो ये अपना हो गया है तो इसको बंद कर देता हूं। नाउ दो तीन चीजें और है वो देखते हुए गो टू द कार एग्जांपल्स। मैं अभी मेरे जो नॉर्मल क्लासिक है उसमें जा रहा हूँ। क्लासिक मैं मैन्युअली क्रिएटिंग अ सीन। अनिल सर एक इफेक्ट होता है कंप्यूटर का स्क्रीन ऑन है और स्क्रीन में से लाइट आ रहा है बाहर। करेक्ट। हाँ तो वो वाला इफेक्ट हम लोग कैसा कर सकते हैं या फिर मान लो कोई लैंप है लैंप के अंदर से मुझे लाइट को दिखाना है कि वो डिस्प्लेस हो रहा है वो सब चीज हम लोग यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे है ना आई विल जस्ट क्रिएट अ पॉइंट लाइट। एक पॉइंट लाइट यहाँ पे क्रिएट करूंगा और मैं उसको रखूंगा मेरे ऑब्जेक्ट के अंदर। आई विल जस्ट कीप इट इन द सेंटर ऑफ द ऑब्जेक्ट यहाँ पे एंड देन मैं ये वाला जो मेरा ऑब्जेक्ट है ये ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ पे उठा के दे दूंगा स्टैंडर्ड सरफेस। एंड यहाँ पे एक डोम लाइट दे दूंगा मैं सिंपल प्लेन डोम लाइट और उसका पॉइंट रहेगा एंट्रेंस पे। एंड इफ आई टेक अ रेंडर नाउ तो इतना कुछ फैंसी नहीं ऐसा आने वाला। तो मैं इसको यहां से और कम कर 0.1 कर दूंगा। आई विल सिलेक्ट द पॉइंट लाइट यहां पे। अब मैं पॉइंट लाइट का यहां से आर्नोल्ड में जाके एक्सपोजर को इंक्रीज करने का ट्राई करता हूं। इंक्रीज हो रहा है लेकिन वो लाइट ही नहीं पास होगा ऑब्वियस है क्योंकि यहाँ पे इसके ऊपर ऑब्जेक्ट है मेरा ये वाला। सो इफ यू वांट टू पास अ लाइट थ्रू द ऑब्जेक्ट तो यू हैव अ सर्टेन थिंग हियर इन द ज्योमेट्री पैनल दैट इज थिन वॉल। थिन वॉल को ऑन है तो ये आपका जो ऑब्जेक्ट है उसको ट्रांसल्यूसेंट बनाएगा जस्ट लाइक अ वैक्स। देन आपको क्या करना है सिर्फ सब सर्फेस में जाना है सब सर्फेस के वेट को थोड़ा सा बढ़ाना स्टार्ट। Correct. So I'm getting a light from this point. Yes. मैं ये इसको है ना ये वाले जो डोम है ना उसको 0.050 बंदा। तो यहाँ पे मेरा लाइट आ रहा है अभी। Now if I select this file और मैं यहाँ पे इसको texture दे रहा हूँ। Okay. That's giving me a texture. सब सरफेस में देखते चलो सब सरफेस के कलर में ये वाला टेक्सचर। यहाँ पे रेड कंक्रीट मैं काम करता हूँ मैं यहाँ से वो टेक्सचर दिखा देता हूँ सर यहाँ पे मेरा टेक्सचर है। ये देखो सर अभी ये जो इमेज है वो सब लाइट आ रहा है इसका। यस करेक्ट। अच्छा लग रहा है। हाँ अभी इसका हम लोग जितना वेट बढ़ाएंगे ना तो उतना ये लाइट बाहर आएगा। मजेदार चीज क्या बोले मैं इसका ये ना एक्चुअल में व्हाइट एंड ब्लैक रीड कर रहा है। अगर आप देखोगे सर तो यहाँ पे ब्लैक में से लाइट छोड़ रहा है और यहाँ से ज्यादा लाइट ले रहा है। यस। और भी मजा कभी आएगा जब मैं इसको पकड़ के ना बाकी के जो फेसेस है इनको पकड़ के अगर मैं यहाँ से लैम्बर्ट दूंगा ना डिफॉल्ट वाला और मजा आएगा इसको लैम्बर्ट। यस सिंपल कुछ नहीं करना हम लोग को सिर्फ इसको थिन वॉल एनेबल करना है यहाँ पे जस्ट एनेबल द थिन वॉल एंड यू हैव टू प्ले द सब सरफेस करना है। तो जितना आप एक करोगे तो ये फुल एक्चुअली ऐसा एलईडी का इफेक्ट देगा आपको। सॉरी तो बेसिकली अपना ये यहाँ का जो
मेन था स्टैंडर्ड सरफेस का, वो अपना यहाँ पर भी क्लियर हो गया। ओके, यस सर। सो नाउ आई विल जस्ट टेक अ कार का सीन। या विजय, आई थिंक देयर आर फ्यू क्वेश्चंस एंड आई थिंक वी शुड एड्रेस देम फर्स्ट। या श्योर सर। Okay, the question. Okay, Singham Singh ने एक question पूछा है, how to shoot 3D view for this 3D object, sir? How to shoot 3D view for this 3D object, sir? हमें से HDR कैसा shoot करने का पूछ रहे हैं क्या? Yeah, I guess so. How to shoot 3D view for this 3D objects? Basically, लोग shoot करेंगे 3D objects को. Singham, if you can clarify your questions na, थोड़ा सा help होगा। आप actually क्या पूछने की कोशिश कर रहे हो ना, समझ नहीं आ रहा है। अगर HDR की बात करने जाएंगे तो HDR का हम लोग एक कैमरा से कर सकते हैं, DSLR से। We can keep a chrome ball करके हम लोग HDR कर सकते हैं। Okay। तो Singham चलेगा। Singham, if you are there, you can ask the same question. थोड़ा सा deep में अगर आप पूछोगे तो we will be in a better position to answer it. Okay, the next question is from Preet Chauhan. Benefits of using TX file in Arnold. TX file. Yeah. हाँ, see basically what happens, I'll let you go to that folder. देखो यहाँ पे जो जो textures को हम लोग ने use किया है, उसका automatically एक TX file यहाँ पे आता है। यहाँ पे इसको जैसे कि मैंने ये किया, यूज करता हूँ ना, सो आर्नोल्ड ऑटोमेटिकली एक टीएक्स फाइल जनरेट करता है। So basically it gets calculated into the cache memory of the Arnold. So यहाँ पे आप लोग का जो workflow होता है वो थोड़ा light हो जाएगा। Okay. See, why Arnold is preferable in the industry, क्योंकि इसका settings कम है and easy to use है। जैसे कि आप लोग वीरे में जाओगे तो इसका optimization के हम लोग we can use the TX। आपको कुछ करने का जरूरत नहीं, automatically वो generate ही करता है TX। जब तक आप वो फाइल में काम करते, basically it is a kind of caching you can say, कैश करके आपको यहाँ पे फाइल को लो रखेगा, रिसोर्सेस थोड़ा कम करेगा, that is the main thing. Okay, great. Next question. Okay, from Bumbha Shah, sir, scatter object का color किस लिए यूज होता है? स्कैटर ऑब्जेक्ट का कलर किस लिए यूज होता है? हाँ, स्कैटर ऑब्जेक्ट का एक्चुअली लिक्विड का कलर इसके लिए यूज होता है। मैं एक फाइल ओपन करता हूँ वापस से, सो आई कैन शो देम बेटर। ओके, बस आई हैव दिस फाइल, तो इफ आई क्विकली जस्ट क्रिएट द सेम प्रोसीजर अगेन जस्ट टू शो यू। स्क्रीन दिख रहा है ना सर? मेरा यहाँ दिख रहा है। सो यहाँ पे मैं इसको एंटर कर लेता हूँ। स्कैटर कलर एक्चुअली रिप्रेजेंट्स द एक्चुअल कलर ऑफ योर लिक्विड। अगर फॉर एग्जांपल मैंने ट्रांसमिशन बढ़ा दिया ट्रांसमिशन से, तो आपको लिक्विड कौन से कलर का चाहिए वो आपका स्कैटर डिफाइन करेगा। इफ आई टेक माय स्कैटर कलर टू काइंड ऑफ येलो, और मैंने यहाँ पे इसका कलर भी थोड़ा चेंज कर दिया ऐसा, और डेप्थ को मैंने ऐसा है, डेप्थ को मैंने 0.0050 कर दिया, तो इसका जो कलर है वो स्कैटर डिफाइन करेगा। इफ आई गो टू ब्लू कलर ना, तो ये अंदर का जो स्कैटर है, वॉल्यूम है, वो ये कलर का है। दैट्स व्हाई आई सेड कि जो लिक्विड होता है जैसे हनी हो गया, तो हम लोग को ड्यूअल लेयर मिलता है उसके अंदर, वी गेट द वॉल्यूम का लेयर। तो यहाँ पे वी कैन जस्ट क्रिएट दैट वॉल्यूम यूजिंग द स्कैटर कलर। अरे कितना हद तक स्कैटर होगा ये आपका डेप्थ डिफाइन करेगा। अगर मैं डेप्थ को 0.01 करूंगा तो स्कैटर ही स्कैटर रहेगा। आई एम जस्ट कंट्रोलिंग द डेप्थ ऑफ द स्कैटर कलर।
So hope this is clear for that relevant question. Yes, correct. Next question. Okay, Rugved ka question hai abhi agla. How to move the texture after applying it to an object? How to actually wo texturing ka question ho gaya. Okay. How to move the texture matlab if it's asking for a generalized question, then I can just say ki if you take any object for example. Mm-hmm. Main aise isko file mein data hu, if I just take him, and I put that same image. If he's saying how we can move this image, so he can do it in multiple ways. You can go to the UV editor. And aap log yahan se UVs ko move karke image ko move kar sakte ho. Agar aapko texture ko move karna hai, then you can go to the actual texture mode. Mm-hmm. Actually recommended nahi hai. We don't move the texture, to be honest. Ye aap log yahan se ek ye hai translate frame hai. Usko aap log translate kar sakte ho. Yeah, we can even rotate it. We rotate it. Ab aapko jo karna hai. Yes, correct. सर को मालूम है कि हम लोग ऐसा करते नहीं, क्योंकि हम लोग उसको यूवी के ऊपर पेंट करते हैं। दैट इज द थिंग। सो आई होप रुग्वेद आपको आपका आंसर मिल गया होगा। ओके, पिंग से एक नया क्वेश्चन आया हुआ है। सर कैन यू प्लीज एक्सप्लेन अबाउट ईच सैंपल्स एंड हाउ वी कैन गेट बेटर डीनॉइज्ड रेंडर्ड इमेज। हाँ, मैं ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि उसके लिए मैं एक सेशन प्लान कर रहा हूँ बिकॉज कैसा होता है कि गो डीप इनटू दैट तो बहुत टाइम जाएगा क्योंकि वो रेंडर करके दिखाना पड़ेगा इसमें द एंटायर सेशन जो टाइम है उसमें ही लग जाएगा बट मैं इतना खाली बता देता हूँ क्विकली कि जो आपका ए होता है कैमरा सैंपल इसको आप ज्यादा मत बढ़ाओ क्योंकि अपना ग्लोबल होता है दिस इज अ स्क्वायर रूट अगर मैं इसको क्लीन करूंगा तो यहाँ पे आपका ग्लोबल ना हो जाए ओके एंड आपको नॉइस कहाँ से मिल रहा है फॉर एग्जांपल अगर ये मेरा सीन है ओके एंड इफ आई एम टेकिंग अ वेरियस यहाँ पे पासेस यहाँ पे मैं इसको कुछ पासेस डाल देता हूँ फॉर एग्जांपल डायरेक्ट डिफ्यूज डायरेक्ट लेट मी टेक अ स्पेक्युलर डायरेक्ट ऑल्सो ट्रांसमिशन इतना सारा पासिस आ गया अब मैं अगर इसको रेंडर भी करूँगा यहाँ से तो मैं एक खाली सिंपल आपको टिप दे देता हूं अगर आपने अभी क्वेश्चन पूछा ही है तो लेट मी जस्ट अपडेट द फुल स्क्रीन यू कैन टेक हेल्प ऑफ द एक्चुअल पासेस आप लोग ना पासेस में जाके देखो कि आपका नॉइस कहाँ पे आ रहा है तो आप उसको रेक्टिफाई कर सकते हो जहाँ पे डायरेक्ट की बात आती है तो डायरेक्ट में आपको फिर वो कैमरा अपना लाइट का जो सैंपल है उसको बढ़ाना अगर मुझे स्पेक्युलर में नॉइस मिल रहा है यहाँ पे जैसे कि इफ आई एम सेइंग आई एम गेटिंग अ noisy image यहाँ पे तो आप लोग यहाँ का सैंपल मत बढ़ाओ आप खाली वो स्पेक्युलर का एक सैंपल बढ़ा सकते क्योंकि मैंने फाइंड आउट किया कि स्पेक्युलर के अंदर ही मुझे नॉइज मिल रहा है I'm just getting a noise in the specular form. Correct. वो हिसाब से आप लोग इसका ट्रबल शूट कर सकते हो अगर आप लोग कुछ काज कर रहे हो तो यू कैन गो फॉर ट्रांसमिशन इनडायरेक्ट ऑल्सो इनडायरेक्ट है यहाँ पे आई एम नॉट गेटिंग दैट मच नॉइज क्योंकि यहाँ पे मैं ट्रांसमिशन टू है अगर फिर भी आपको थोड़ा ये नॉइज मिल रहा है तो यू कैन गो फॉर थ्री ऑल्सो तो एवरी टाइम ये ऐसा आर्ट करने की जरूरत नहीं है तो फिर वो गलत बात हो जाती है करेक्ट सो यू टेक द हेल्प ऑफ रेंडर पासेस एंड जस्ट सॉर्ट इट आउट कि आपको किसके अंदर नॉइज मिल रहा है तो वो पर्टिकुलर पैरामीटर का आप लोग यहां से नॉइज को कम ज्यादा कर सकते हो दैट विल बी अ गुड यस उसी की वैल्यू बढ़ा देंगे तो अपना जो एरर है वो रेक्टिफाई हां एरर निकल जाएगा रादर देन गोइंग फॉर ग्लोबल वैल्यू करेक्ट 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 Any more questions? चले मूव की है क्वेश्चन सर कोई क्वेश्चन है शुड वी मूव अहेड ओके सर वी विल गो अहेड ओके सर ओके सर So as you can see, मैंने यहाँ पे एक मॉडल ओपन किया है दिस इज अ बेसिक कार मॉडल वी विल क्विकली
रन थ्रू दिस. ओके, आप मुझे बहुत सारे अलग अलग शेडर्स को भी आपको बताना है. आई जस्ट टेक अ प्लेन एंड आई विल जस्ट पुट अ एचडीआर. अब इसके पीछे भी कारण है, मैं इतना करके दिखा रहा हूँ तो लोगों के जहन में बैठ जाएगी कहाँ से जाना है एचडीआरआई के लिए. ओके, सो देयर इज जस्ट बेटर आईडिया, बेसिक आईडिया कैसा करना है. सो लेट मी जस्ट गो एंड शो द एचडीआरआई. And let me take her and मैं इसको वापस खुद देख लेगा थोड़ा यहाँ पे क्या सेटिंग है. लेट मी जस्ट अपडेट द पोजीशन. कभी कभी क्या होता है कि सर बंद करके चालू करना पड़ता है रेंडर व्यू को. सो आई विल क्लोज दिस विंडो अभी फिलहाल के लिए एंड आई विल जस्ट स्टिक टू दैट वर्क फ्लो फास्ट काम. करेक्ट. I'll just go to perspective and I will zoom a bit. और जितना अभी यहाँ पे मेरा कार का पार्ट्स है मैं उसको पहले सिलेक्ट करूँगा. Just select the car parts first. Then यहाँ पे आप लोग को एक बहुत अच्छा मटेरियल दिया है that is known as the car paint shader. Correct. ये कैसा आपको प्लग एंड प्ले टाइप का हिसाब है, बस आप पहले करो यहाँ पे आपको कार पेंट आ गया. कारपेंट में दो चीज ध्यान में रखो कि यू हैव अ बेस कलर व्हिच एक्चुअली कंट्रोल्स द बेस कलर, आल्सो यू हैव अ कोट कलर और इसके ऊपर एक मस्त कोट आता है वो आप लोग यहां से इसको ऐसा सिलेक्ट करके देख सकते हो. सो व्हाट आई कैन डू, आई विल जस्ट टेक हियर एंड आई विल जस्ट गिव अ नाइस येलोइश काइंड ऑफ कलर. दिस कलर लुक्स गुड इन स्पेसिफिक. एंड यहां पे भी देखो आपका स्पेक्युलर का वेट है. स्पेक्युलर आपका पीछा नहीं छोड़ेगा. आप लोग कोई भी मटेरियल में जाओ आर्नोल्ड की तो आपको आने वाला ही है. तो मैं इसको कर दूंगा 0.5 क्योंकि बहुत ज्यादा स्पेक्युलर मुझे नहीं चाहिए. देन आल्सो यू हैव अ स्पेक्युलर कलर बट आई एम नॉट गोइंग टू चेंज दिस. हम लोग को व्हाइट को व्हाइट ही रखना है. अगर मैं इसको यहाँ पे कुछ चेंज करूंगा तो वहाँ पे कुछ अलग ही हिसाब किताब नहीं. एंड वी हैव अ फ्लेक्स हियर. अब हर एक कार मटेरियल में आप हीरे ले लो कोई भी ले लो आपको फ्लेक्स मिलता है. एक्चुअली फ्लेक्स मीन्स आपका यहाँ पे ग्रेन आता है. आप लोग उसको कम ज्यादा कर सकते हैं बट आई विल नॉट गो डीप इनटू दैट. मेन थिंग जो मुझे यहाँ पे शो करना है दैट इज द कोट लेयर. ये आपका कोट लेयर. सो इफ आई चेंज द कोट लेयर टू ब्लू समथिंग लाइक दिस, ये मेरा एंटायर जो गाड़ी का कोट है वो यहाँ पे चेंज. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, कोट को थोड़ा कम करके फिर थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाना पड़ेगा. आई विल गेट दैट सेकंड कलर. आपके गाड़ी में भी देखो एक कोट होता है सेम, इट एक्ट्स लाइक अ कोट. सो आई विल नॉट रेकमेंड टू चेंज इट अंटिल अनलेस आपको सिचुएशन वैसा आएगा तो आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते. सी दिस इज अ फेयरली सिंपल शेडर, आपको कुछ करना नहीं, आपको फटाफट से आप लोग कर सकते. लेट मी जूम इट आउट एंड टेक अ रेंडर. यहाँ पे हम लोग को एक अच्छा खासा यहाँ पे मिल रहा है सिंपल. एक और एक चीज कहाँ पे यूज हो सकता है कि अगर आप कुछ मोशन ग्राफिक्स कर रहे हो तो मोशन ग्राफिक्स को रेंडर करने के लिए यू कैन यूज दिस एज अ नाइस मेटालिक शेडर करके कार पेंट मुझे आप लोग यूज यहाँ पे कर सकते हो. एंड यहाँ पे कार पेंट में भी कुछ चीजें दी है हम लोग को आर्नोल्ड ने प्रीसेट्स दी. सो यू कैन जस्ट हैव अ लुक एट इट. मेटालिक ब्लू. You can also go for metallic blue flakes. उसमें ज़्यादा flakes दिखेगा हम लोग को थोड़ा सा. You can also go for red, which is mostly common. And you can go for yellow. तो हम लोग यहाँ पे yellow रखते हैं. And यहाँ पे जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था कि we can just go and give a nice specular. यहाँ पे मतलब हम लोग इसको chrome दे सकते हैं. मैं यहाँ पे select करूँगा इसको पता चल. I will not waste much of time. Then I will just apply a surface shader.
and I can just start increasing the metal less and higher value point. देखो मेरा क्रोम आ गया. तो अभी आपको ही मालूम है कैसा करना है, तो आप लोग स्टूडेंट्स लोग यहाँ पे कर सकते हैं सिंपल फंड. Yes. And without wasting further time, let me directly go to the glass, the main glass. The glass के लिए also I can apply a standard surface. And then I can just directly increase the transmission. And make sure कि ये जो मेरा opaque है वो यहाँ से disable रहे. I can just change and see the angles. यहाँ पे मुझे अभी 0.0.0.0 फटाफट अपना लुक एंड फील यहाँ पे आ रहा है. एंड ये वाला जो चीज है इसको हम लोग थोड़ा सा ऐसा रबर टाइप में देंगे, मैट टाइप में वी कैन गिव अ मटेरियल. उसके लिए भी आई कैन जस्ट गो एंड क्रिएट अ नाइस स्टैंडर्ड सरफेस. इसका डिफ्यूज कलर थोड़ा सा ऐसा डार्क में जाएगा ऐसा. एंड मुझे इतना नहीं चाहिए, मुझे इससे ज्यादा रफनेस चाहिए. गो फॉर 0.6 0.5. आई विल मेक इट अ बिट डार्क. सो ये मैं बोल रहा कि अगर आपको मालूम है कहाँ जाना है तो आपका सब काम इजी हो जाए. सो आई एम गेटिंग दैट लुक एंड फील डायरेक्टली. दो मिनट भी लगा नहीं मेरे को पूरा लुक एंड फील यहाँ पे आ गया, मेरे हाथ में आ गया. दिस इज द मैजिक ऑफ आर्नोल्ड. सेटिंग्स कम है लेकिन जो सेटिंग्स है वो समझ के काम करोगे तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा. देन फाइनली हम लोग इसको क्विकली देखते हैं. ये अपना मेन चीज है कि वी हैव अ ग्लास हियर, इन साइड दैट ग्लास वी हैव अ बल्ब हियर, अरे बल्ब हियर. तो पहला ग्लास का देख लेते हैं हम लोग. मैं इसको ग्लास पे क्या करूंगा, अप्लाई अ स्टैंडर्ड सरफेस. And I can just give a nice. अभी मैं preset को use कर रहा हूँ, glass preset है देखो इसको. And you can just take a render to see what exactly is happening here. ऐसा आ रहा है. इसको 0.0100 something like this. Then I will introduce a kind of some bump mapping. देखो मैं यहाँ पे गया नहीं था. Arnold में आपका अगर कुछ इसको bump देना है, तो आपको जाना पड़ेगा geometry section में. ज्योमेट्री में हैव दिस बम्प मैपिंग सेम लाइक लैम्बर्ट के जैसा. ज्योमेट्री में आई विल गो टू द बम्प. मेरे पास में यहां पे इसका नॉर्मल मैप है. सो आई गो हियर, आई गो टू फाइल एंड आई विल यूज दिस एज अ नॉर्मल मैप बिकॉज़ आई एम यूजिंग अ नॉर्मल मैप. वी कैन कीप इट ऑन बम्प. टेंजेंट स्पेस में जाऊंगा, यहां पे जाऊंगा एंड देन आई विल जस्ट टेक दैट इमेज व्हिच आई हैव. ये वाला दिस नॉर्मल मैप का आई विल प्लग दिस. And let me take a render. आप लोग नोटिस करोगे कि यहाँ से तो मुझे यहाँ पे पैटर्न मिल रहा है. ये क्लियर हो गया, मुझे पैटर्न मिल गया. मैं क्या करूंगा, इसका थोड़ा सा यहाँ पे जो स्कैटर कलर है उसको थोड़ा सा चेंज करूंगा. I'll just give it a bit of kind of orange color. And इसका डेप्थ बढ़ाना स्टार्ट करूँ. मैं यहाँ पे डेप्थ थोड़ा सा इसका बढ़ रहा है स्कैटर. अगर आपको ये नहीं करना है तो आप इसका कलर चेंज कर दो, नॉट एन इशू. इसका डेप्थ बढ़ा दो, आपको सेम ही आउटपुट आपको मिल जाएगा यहां से. करेक्ट. एंड व्हाट वी कैन डू इज वी कैन जस्ट स्टॉप द रेंडर, साइड में निकाल सकते हो. एंड यहां पे मैंने एक क्विक सिलेक्शन सेट बना के रखा है, दैट इज द हेडलाइट. मैं इसको एक स्टैंडर्ड सरफेस दे देता हूँ. दिस इज फॉर द मेन अपना जो हेडलाइट है उसके लिए. देखो ये अपना आज का सेशन का स्टैंडर्ड सरफेस का लास्ट पैरामीटर रहेगा, दैट इज द एमिशन. ओके. बेसिकली एमिशन क्या करेगा, एमिशन विल एक्ट एज अ कोट लेयर. अगर मैं इसको यहाँ से बढ़ा रहा हूँ तो वो आपको एक लाइट देगा. अगर मैं यहाँ से इसको 3 कर रहा हूँ तो इसका और इंटेंसिटी हो जाएगा. अगर मैं इसको 10 कर रहा हूँ पूरा वाइब्रेंट हो जाएगा. यहाँ आपका सरफेस शेडर कैसा है वैसा ही आपको यहाँ पे काम करके दे दे. अभी अगर मैं इसको ऊपर बिठा दूंगा ग्लास को, इट विल गिव मी अ नाइस स्कैटर इफेक्ट.
मेरा अंदर का जो लाइट है वो इसके ऊपर आ रहा है, यानी कि ऐसा डिस्पर्स हो रहा है क्योंकि इसको मैंने थोड़ा कलर दिया ट्रांसमिशन. सो दिस इज द ब्यूटी ऑफ यूजिंग ट्रांसमिशन विद द डेप्थ वेल्ड. इसको थोड़ा सा हम लोग बढ़ा सकते हैं. एंड ये स्केल डिपेंडेंट है, अगर आपका स्केल बहुत ज्यादा रहेगा तो आपको शायद वैल्यूज को कम ज्यादा करना पड़ेगा शायद. तो ये देखो फटाफट आ गया. एंड जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि आई एम यूजिंग एच डी आ रहा है. सो एक फाइनल हम लोग चीज क्या देखते हैं कि हम लोग इसको यहाँ पे रखते हैं. अगर मुझे एच डी आ रहा है कि अंदर ही शेडोज चाहिए तो आई कैन गिव अ मटीरियल हियर व्हिच इज नोन एज द शेडो मैट मटीरियल. यहाँ पे रहेगा शेडो मैट मटीरियल या शेडो मैट. ओके एंड मैं यहाँ पे इसको प्ले करूँ. ये क्या करेगा मतलब मैं आपको मतलब ये VFX के लिए होता है, हम लोग इसका शेडो पास निकालते हैं टू कंपोजिट. लेकिन आपको ये यहाँ पे फील लाके देगा कि आपका HDR के ऊपर ही आपका गाड़ी बैठा हुआ. यस करेक्ट. लेट मी जस्ट टेक दिस मच एरिया एटलीस्ट इट विल रेंडर अ फास्ट. कुछ कुछ टॉपिक्स है अमित सर जैसे कि रेंडर सैंपल्स हो गया, SSS हो गया, सब सरफेस हो गया. सो वी प्लान दैट फॉर द अपकमिंग वेबिनार्स. यहाँ पे मेरा हो गया. आपको शेडो का कलर कितना करना है, ओपेसिटी कितना देना, आपको यहाँ से कम ज्यादा कर सकते. एंड ऑल्सो अगर आपको चाहिए यू कैन इंट्रोड्यूस अ बिट ऑफ स्पेक्युलर अगर आपको चाहिए तो. ठीक है, आपको स्पेक्युलर अगर नहीं चाहिए तो आप मत दो यहाँ पे, स्पेक्युलर जरूरत नहीं. मैं यहाँ पे स्पेक्युलर पर आपको करके दे रहा हूँ, दिखा रहा हूँ. अगर आपको सिर्फ सिंगल इमेज पे गाड़ी को खड़ा करना है लेकिन वो ओरिजिनल इमेज के अंदर रिफ्लेक्शन दिख रहा है तो आप लोग यहाँ से रिफ्लेक्शन ऑन कर सकते हो. यू कैन जस्ट गो टू शैडो मैट एंड यू कैन जस्ट टर्न ऑन द स्पेक्युलर एंड शोल्डर रिफ्लेक्शन. इतना आपको नहीं, थोड़ा सा इसके अंदर रफनेस डाल दो, थोड़ा सा कलर हो जाए, वाटर काइंड ऑफ थिंग आ जाए. So basically ये अपना पूरा introduction था about lighting. Yes, correct. About lighting and shading. Yes. So if there are any questions, we can address them. Okay. Pranav की तरफ से question आया है, how to make human skin texture. That we can do it texturing also, और उसके लिए subsurface लगेगा, which we'll keep in for the next session. Okay, so Pranav, be connected, please subscribe to the channel and be connected. तो जो भी in future जो webinar वगैरह आने वाले हैं उसका topic वगैरह आपको advance में मिल जाएगा, so you can attend that webinar and know how the skin human skin texture are made. Basically, we will do a rendering का seminar soon, sir. आपका नहीं दिख रहा है ना तो यू कैन जस्ट गो टू द डायनामिक सेंटर सेटिंग्स यहाँ पे एंड देयर इज अ ऑप्शन हियर अंडर द एडवांस ऑप्शन एडवांस में आई थिंक सो क्लैंपिंग में रहेगा. हाँ यहाँ पे जस्ट मेक श्योर क्लैंपिंग आपका और आपका मुझे फाइल भी देखना पड़ेगा. नहीं दिख रहा, अगर आपको टोटली ही नहीं दिख रहा है तो फिर आपका शायद मटेरियल में कुछ तो इशू रह सकता है. ओके एटलीस्ट वो दिखना चाहिए यहाँ पे. यू कैन जस्ट क्लैंप द सैंपल, शायद वो दिख जाएगा. नहीं दिख रहा, अगर वो एंटायरली नहीं दिख रहा है तो वी कैन ऑप्टिमाइज दैट थिंग फॉर द वॉल्यूम. ओके
अपने अपने वॉल्यूम खेल वॉल्यूम से खेल सकते हैं। ओके थैंक यू साइरल फॉर आस्किंग द क्वेश्चन। एनी मोर क्वेश्चन विशाल? ओके बुम्बा शाह, आईओआर कैसे यूज करें और आईओआर कहां पर यूज होता है? ठीक है मैं इसका एड्रेस कर लेता हूं। क्या जितना मुझे पता है जो भी ट्रांसपेरेंट चीज होगा उसमें आपको आईओआर यूज करना, जितना भी आपको लोकल लैंग्वेज में बोलूंगा ना, कांच को आप कितना मोटा दिखाना है कितना पतला दिखाना है वो आपको यहां से कर सकते हैं। या आईओआर से आपका इजीली होगा। यस करेक्ट। तो मैं यहां से इसको कर सकता हूं। सो आई कैन जस्ट सिलेक्ट दिस, आई कैन गिव अ नाइस स्टैंडर्ड सर्फेस और इसको हम लोग ग्लास का प्रीसेट दे देते हैं। आप लोग देखोगे तो ये वाला जो अपना ग्लास है अभी वो ये आईआर के हिसाब से आ रहा है। यस। अगर आपको ग्लास को थोड़ा और ठीक बनाना है तो आई कैन इंक्रीज द आईआर। यस आईआर इंक्रीज हो गया देखो ग्लास का जो लाइट उस ऑब्जेक्ट के अंदर जाएगी नहीं तो वो ग्लास जैसा दिखेगा ही नहीं। नहीं जितना ज्यादा रेस एब्जॉर्ब होगा उतना अच्छा होगा। आईआर आप आपको आईओआर यूज करना पड़ेगा। बुम्बा एनी मोर क्वेश्चंस? ओके सुभजित ने पूछा हुआ है डिफरेंस बिटवीन स्कैटर कलर एंड ट्रांसमिशन कलर। हाँ तो मेरे एक्चुअली वो एड्रेस कर दिया है कि एक्चुअली स्कैटर कलर इज द कलर ऑफ द इनसाइड जो आपको लिक्विड के अंदर का जो कलर मिलता है वो वाला है और मेन जो लिक्विड का कलर है वो ये रहेगा। ओके यस करेक्ट। एनी मोर क्वेश्चंस? ओके ओके साइलेंट इंटरनेट ड्यू ट्राई टू रेंडर इट विद जीपीयू। Volumes can be rendered with GPU, but not smoke, fire, sim. I think Techstorium has addressed to Cyril's question here. GPU में render कर रहा है। नहीं नहीं ये शायद से ये जो Techstorium है ना उसने Cyril ने जो question पूछा था उसी को उसने address किया हुआ है ये कि did you try to render it with GPU? Volumes can be rendered with GPU, but not smoke, fire. ये उसने उसका आंसर दिया है। कर सकते हैं बट उसका सही फॉर आंसरिंग द क्वेश्चन ऑन आवर बिहाफ। थैंक यू सो मच। एनी मोर क्वेश्चंस? एक्चुअली कैसा होता है सर कि हम लोग अगर वॉल्यूम्स हो गया इवन मैश हो गया मैश या आपने जो सेमिनार दिया था उसको रेंडर करने का टेक्निक है बट वी हैव टू यूज द यूटिलिटी नोड। यस करेक्ट। एंड यूटिलिटी नोड में जाके हम लोग उसका वेक्टर कॉपी करना पड़ता है इवन सेम डायनामिक्स होल्ड। जीपीयू में होगा बट जीपीयू में आपको इनिशियली फायर होने के टाइम लगेगा। देखा होगा ऑनलाइन या जितने भी लोग ऑफलाइन देखने वाले दे विल बी यूटिलाइजिंग द नॉलेज विच यू हैव शेयर्ड और वो भी कुछ अच्छा खासा आउटपुट बना पाएंगे। Lastly, ये जो आप लोग मेरा बैकग्राउंड देख रहे हैं that this is not my real home, ये हमने चेंज किया हुआ है तो मेरे पास एक ग्रीन सेटअप था तो उसी को हमने चेंज करके ये बना दिया है। ओके तो थैंक यू विशाल, विजय वंस अगेन, थैंक यू विशाल एंड चेतल फॉर द बैक एंड सपोर्ट। ओके देन टाइम टू वाइंड अप। बाय बाय, टेक केयर, बी सेफ। बाय बाय सर। Thank you.